जयगांव मिरर्स में स्वागत है। मैं विजय कुमार गुप्ता आज आपको लाइव हूँ जयगांव बस स्टैंड के नज़दीक, लामा ट्रांसपोर्ट के नज़दीक पे। और यहाँ पे जैसा कि आपको विजुअल्स दिखा रहे हैं, जयगांव ट्रैफिक पुलिस द्वारा चेकिंग किया जा रहा है। कुछ दिन पहले यहाँ पे अनाउंसमेंट किया गया था, हालांकि काफ़ी सारे मैसेजेस आ रहे थे, लोग कह रहे थे कि अचानक इस तरह का किस तरह से अनाउंसमेंट हो गया। तो आप सभी दर्शकों को बता दें कि रिलैक्सेशन भले ही दिया गया था हेलमेट को लेकर, तो इसका मतलब ये नहीं था कि पुलिस कहेगी तभी आप हेलमेट लगाएंगे और पुलिस नहीं कहेगी, चेकिंग नहीं करेगी तो आप हेलमेट नहीं लगाएंगे, ऐसा नहीं है। प्रशासन के तरफ से अभी सख्ती बरती जा रही है क्योंकि एक्सीडेंट काफ़ी सारे हो रहे हैं। आपको याद हो हाईवे पे, एशियन हाईवे पे दलसिंहपाड़ा एरिया में काफ़ी सारे एक्सीडेंट्स इस तरह से हुई हैं और काफ़ी सारे जो बाइक सवार हैं, स्कूटी सवार हैं, एक्सीडेंट में अपना जान भी गंवा चुके हैं। तो प्रशासन इस समय कोई ढिलाई बरतने की तरफ में नहीं है। और चलते हैं, हमारे सर यहाँ पे मौजूद हैं, उनसे भी बात करते हैं। नमस्कार सर, हमारे चैनल जयगांव मिरर्स में स्वागत है। बताइए, दर्शक काफ़ी सारे दर्शक कह रहे हैं कि हेलमेट अचानक लगाने के लिए कहा जा रहा है, हालांकि ये सुरक्षा मद्देनजर आप बताइए और चेकिंग किस तरह का चल रहा है? हठात करे बोलार कोनो विषय नहीं। आपनादेर माध्यमे गत तीन दिन आगे आमरा सारा जयगाय जयगा ट्राफिक पुलिशेर पक्ष थेके जयगाबासीर उद्देश्ये आमरा गोटा शहरे माइकिंग करेछिलाम, सेटा आपनाराओ जानेन एबं आपनादेर माध्यमे सारा जयगाबासीके जानियेछि। एसपी साहेबेर निर्देश आछेन, एडिशन साहेबेर निर्देश आछेन, सरकारी नियम आछे, একজন ব্যক্তি মোটরসাইকেল চালালে তাকে হেলমেট পরে গাড়ি চালাতে হবে, পেছনে যদি কেউ বসে থাকে তাকেও সরকারি নিয়মে হেলমেট পরে বসতে হবে, কোনো বাচ্চা আরোহীও যদি মোটরসাইকেলে বসেন তাকে হেলমেট পরিয়ে বসাতে হবে। সরকারি নিয়ম আছে, সরকারি নিয়ম মেনে চলার জন্য জয়গাবাসীর উদ্দেশ্যে গত তিন দিন আগে আমরা মাইকিং করেছিলাম, লাগাতার আমাদের এই অভিযান চলবে। সরকারি নিয়মে যে ফাইনের ব্যবস্থা আছে, সরকারি নিয়ম না মানলে, সরকারি নিয়ম ভাঙলে জয়গা ট্রাফিক পুলিশ জয়গাবাসীর উদ্দেশ্যে আপনাদের মাধ্যমে জানাতে চাই সরকারি নিয়ম মেনে ফাইন করা হবে। আর স্যার, এই যে মানে অ্যানাউন্সমেন্টটা করা হলো, এটা তো আইন আগে থেকে ছিল, এই পাবলিক কিন্তু বুঝতেছে না কি যে আইনটা আছে যে হেলমেট লাগানো, বাইক চালানোর সময়, টু হুইলার চালানোর সময়, এইটা কিন্তু আগে থেকে নিয়ম আছে। একটু মানে ফ্লেক্সিবিলিটি দেওয়া ছিল কোভিড-19 সময়, কিন্তু এটাকে মানে একটা টেকিং ফর গ্রান্টেড এরকম হওয়া উচিত ছিল না। আর এখন যেরকম পাবলিক বলে উঠে বলে আসতেছে কি আগে এরকম ছিল না, হঠাৎ করে এরকম মানে নতুন আইন, এরকম তো নতুন আইন বলে কিছু না, এটা তো আগে থেকেই ছিল। নতুন আইন বলে কিছু নেই, সরকারি নিয়মে যারা সরকারি ইন্টারভিউ দিয়ে মোটরসাইকেলের লাইসেন্স পান, ফোর হুইলারের লাইসেন্স পান, তারা নিশ্চয়ই জানেন। অনেক মানুষই আমাকে প্রশ্ন করেন যে হঠাৎ করে করছেন কেন, আমি বললাম না হঠাৎের কোনো ব্যাপার নেই, দীর্ঘ ছ মাস লকডাউন জনিত কারণে আমরা একটু ঢিলে ঢালা দিয়েছিলাম বা মানুষও ঢিলে ঢালাভাবে চলছিল, কিন্তু যেভাবে অ্যাক্সিডেন্ট বেড়েছে, এসপি সাহেবের নির্দেশ, এডিশন সাহেবের নির্দেশ, সরকারি আইন মেনে যদি হেলমেট কোনো ব্যক্তি না পরেন, সরকার আইনে যে ফাইনের ব্যবস্থা আছে ট্রাফিক পুলিশ সেই ফাইন করতে বাধ্য থাকবে। এবং জয়গাবাসীকে আমরা তিন দিন আগে মাইকিং করে জানিয়েছি এবং আপনাদের বিভিন্ন চ্যানেলের মারফতে আপনারাও চ্যানেলে পরিষেবা দিয়েছেন এবং আমাদের আপনাদের মাধ্যমে আমরাও পরিষেবা চাইছি যে প্রতিটি মানুষ যেন নিয়ম মেনে চলে এবং সরকারি নিয়ম মেনে গাড়ি চালান। স্যার, এখন অবধি কতজনকে ফাইন করা হয়েছে, কোনো আইডিয়া? সকাল থেকে আমরা প্রায় 20 জনকে ফাইন করেছি উইদাউট হেলমেট বা পেছনের ব্যক্তি হেলমেট পরেননি, এই ধরনের ব্যক্তিদের প্রায় 20 জনকে করেছি। লাগাতার সারাদিন চলবে, লাগাতার 7 দিন ধরে আমাদের এই প্রচেষ্টা চলবে। নিয়ম মানতেই হবে, অ্যাক্সিডেন্ট বাঁচাতে হবে, সবসময় পুলিশ মানুষের পাশে আছে, মানুষের পাশে থাকবে। ধন্যবাদ স্যার। और जैसा कि आपको बता रहे हैं कि लोग बार बार कह रहे हैं कि अचानक से ऐसा अनाउंसमेंट हो गया, तो आप सभी दर्शकों को ये बता दें कि ऐसा कोई नया बात नहीं है, ये जो नियम, ये जो कानून है ऑलरेडी पहले से ही है। बस यही है कि कोरोना काल में थोड़ा बहुत फ्लेक्सिबिलिटी दिया गया था और इस समय जैसा कि देखा जा रहा है काफ़ी सारी घटनाएं हो रही हैं एशियन हाईवे पे, जयगांव में भी काफ़ी सारी घटनाएं प्रकाश में आ रही है, तो जो लापरवाही हमारे जो जयगांव वासी कर रहे हैं उसको देखते हुए
पुलिस प्रशासन के तरफ से, ट्रैफिक पुलिस के तरफ से अभियान चलाया जा रहा है। स्वयं एसपी साहब का इसका निर्देश है कि इस तरह का लापरवाही जो है जयगांववासी ना बरते, इसके लिए सख्त कदम उठाया जाए। अनाउंसमेंट भी किया गया, पब्लिक अनाउंसमेंट भी किया गया, और उसके बाद भी आप देख सकते हैं काफ़ी सारे लोग इस तरह से बिना हेलमेट लगाए या पीछे जो यात्री बैठते हैं बिना हेलमेट लगाए सवारी करते हैं। और आप सब दर्शकों को ये भी बता दें कि शायद आपने नोटिस नहीं किया होगा, कभी भी जयगांव मिरर्स के माध्यम से मैं जब रिपोर्टिंग करता हूं तो शायद मैं हेलमेट नहीं खोलता हूं, और काफ़ी सारे इसके ऊपर भी कमेंट्स आते हैं, काफ़ी सारे इसके ऊपर भी बातें उठती हैं कि सर आप हेलमेट क्यों नहीं खोलते हैं। तो मैं हमेशा कहीं पे भी ट्रैवल करता हूं तो टू व्हीलर्स यूज़ करता हूं, तो इस कारण है कि हेलमेट मेरा हमेशा लगा हुआ रहता है, सेफ्टी रीजंस तो है ही। और आप देख सकते हैं कि हमारे जो ट्रैफिक पुलिस ऑफिसर्स लोग हैं वो लोग भी हेलमेट लगा के अपना काम कर रहे हैं। तो कहने का मतलब है कि दुर्घटना घट सकती है कभी भी, तो इसमें कोई हर्ज नहीं है आप अगर हेलमेट लगा के रखते हैं। बस यही है, आप अपने सुरक्षा को मद्देनजर रखते हुए आप हेलमेट लगाइए, कम से कम पैदल ना चलते सही, कम से कम आप जब टू व्हीलर चलाते हैं, आप जब बैठते हैं, आप जब चलाते हैं, आपके जो मित्र हैं, आपके जो सही सपाटी है, जो आपके जो रिलेटिव्स हैं, जो आपके साथ उस टू व्हीलर्स पे बैठते हैं, उनको भी प्रेरित कीजिए कि वो भी हेलमेट लगाए। और मैं आशा करता हूं कि हमारे चैनल के माध्यम से जो हम अपील करना चाहते हैं, हमारे जो जयगांव वासी है, हमारे जो भारतवासी है, जो इस रोड पे ये जो रास्ता भूटान सीधा जाती है, काफ़ी सारे अंतर्राष्ट्रीय यहाँ पे लोग भी यहाँ से आते जाते रहते हैं, तो सभी से मैं अनुरोध करना चाहूँगा कि आप कभी भी निकलें तो ट्रैफिक रूल्स को फॉलो कीजिए, हेलमेट जरूर लगाइए। कम से कम मैं मान सकता हूँ कि हमारे जैसे लोग पैदल चलते भी हेलमेट लगा के रिपोर्टिंग कर लेते हैं, लेकिन अगर हम लोग कर सकते हैं तो आप क्यों नहीं कर सकते। आपके लिए हम लोग उदाहरण पेश करना चाहते हैं कि चलिए हम लोग मिल के सुरक्षा को मद्देनजर रखते हुए कदम उठाएं, और हमेशा ट्रैफिक पुलिस को और प्रशासन को ना कोसे। एक्सीडेंट होती रहती है, लापरवाहियाँ हम जैसे इंसान करते हैं इसलिए एक्सीडेंट होती है, ना कि प्रशासन के गलती के वजह से। हाँ, कहीं कहीं ऐसा भी हो सकता है, जो रास्ते होते हैं कहीं ख़राब होता है, कहीं काम चलता होता है, कुछ समस्याएं रहती हैं, लेकिन हम इंसान के नाते हमें अपना बुद्धि का इस्तेमाल करना चाहिए, किस समय कहाँ पे किस परिस्थिति में कैसे हम लोग को रिएक्ट करना है, कैसे हम लोग को रहना है, और अपना सुरक्षा अपने हाथों में है। तो चलिए अपने सुरक्षा को मद्देनजर रखते हुए हम लोग हेलमेट को प्रयोग करें और दूसरों को भी प्रेरित करें। और इस समय जयगांव मिरर्स के लिए विजय कुमार गुप्ता, कैमरामैन तापस बर्मन के साथ, इसी तरह से हमारे चैनल के साथ जुड़ते रहिएगा। कीप वॉचिंग जयगांव मिरर्स।